मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनते हैं, इस बात को जानकर आप तो गाली देना चालू कर दोगे मजाक से हटके। नंबर 3, मूवीज के फाइट सीन में हड्डियों के टूटने की आवाज को निकालने के लिए सब्जियों का यूज किया जाता है कुछ इस तरीके से। नंबर 2, मूवीज में हॉर्स के दौड़ने की आवाज को निकालने के लिए कोकोनट को कुछ इस तरीके से पटका जाता है, मतलब गजब यार। नंबर 1, मूवीज में गॉडजिला की आवाज को कैसे निकाला जाता है, तो सुनो इसके लिए बड़े बड़े ड्रूमों को तेजी से बजाया जाता है कुछ इस तरीके से।